राजस्थान की राजधानी जयपुर सहित कई जिलों में मौसम का खेल बरकरार है। वहीं आंधी के साथ बारिश दर्ज की गई। आज बुधवार को भी पूर्वी राजस्थान में जयपुर, भरतपुर, कोटा और उदयपुर संभाग के 11 जिलों में तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश का अलर्ट जारी हुआ है। इसके बाद 15 मई से राजस्थान में भीषण गर्मी का दौर फिर से शुरू होगा। प्रदेश में अधिकतम तापमान 45 डिग्री के आसपास पहुंचेगा और हीट वेव्स की भी संभावना है। खासतौर पर इसका सबसे ज्यादा असर सीमावर्ती जिलों पर नजर आएगा।